इस वाटरफॉल को दिखाने का मकसद है कि आप सबको लोकेशन का पता चल जाए कि हम किस लोकेशन में जा रहे हैं। तकरीबन इस वाटरफॉल को सभी ने देखा होगा, लेकिन इसी के साथ एक और वाटरफॉल है जिसको आज हम एक्सप्लोर करेंगे। उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगा। हमारे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसे बहुत सारे वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। इंशाअल्लाह आइंदा भी जुड़े रहें।